नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आप लोगों से अनुरोध है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। तो चलिए चलते हैं आज के घरेलू नुस्खे के बारे में आपको कुछ बताते हैं। आज के घरेलू नुस्खे जो है वो सर्दी जुखाम खांसी बुखार के लिए है, जो कि हर सीज़न में होने वाली बीमारी है। चाहे गर्मी हो, चाहे बरसात हो, चाहे ठंड हो, हर सीज़न में बीमारी कभी ना कभी हो जाती है। इससे ज़्यादातर परेशानी बच्चों को होती है, और बच्चों को तो होती ही है, लेकिन ये बूढ़े लोगों तक भी परेशान होते हैं सर्दी जुकाम से। हालांकि बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, ठीक हो जाती है। एक से एक सप्ताह तक अपने आप ठीक हो जाती है, लेकिन इससे कुछ परेशानियां होती हैं जिसमें दवा खाने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो दवा ना खाकर पहले हम आयुर्वेदिक नुस्खे को अपनाएं, जिससे ये बीमारी हो सकता है ठीक हो जाए। तो इस नुस्खे में सबसे पहले आप जो इंग्रेडिएंट लेने हैं उसके बारे में जान लेते हैं। लौंग लेना है, काली मिर्च लेना है, सेंधा नमक, हल्दी, शहद और अदरक, ये सब इंग्रेडिएंट हैं जो इसमें मिक्स होने वाले हैं। तो कैसे मिक्स करें और कैसे बनाएं, इसके बारे में बताते हैं आपको। तो सबसे पहले लौंग और काली मिर्च को एक साथ तवे पे भून लीजिए। बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है, हल्का सा भून लीजिए और उसको खरबट्टे में छोटे छोटे पीस में कूट लीजिए, महीन कूट लीजिए और उसको एक साइड कर लीजिए। उसी तवे पे थोड़ा सा जो आंच होती है उस पर थोड़ा सा अदरक को भी उसको गर्म कर दीजिए। अदरक को गर्म करने के बाद उसको भी छोटे छोटे पीस में क्रश करके और एक कपड़े में, पतला कपड़ा हो उसमें बांधकर उसका रस निचोड़ लीजिए। उस जो अदरक का रस है उसको शहद में मिलाना है। शहद में अच्छी तरह फेंट लीजिए और हल्दी पाउडर और सेंधा नमक, ये दोनों आइटम भी जो शहद मिलाए हैं, शहद वाले में है, अदरक मिलाए हुए हैं, उसमें इसको मिला लीजिए। मिलाने के बाद अच्छी तरह फेंट लीजिए और फेंटने के बाद इसमें जो लौंग और काली मिर्च को कूट कर रखे हैं उसको इसमें मिक्स कर लीजिए। मिक्स करके अच्छे से मिक्स करने के बाद सुबह खाली पेट लेना है। सुबह शाम दोनों टाइम खाली पेट लीजिए। जैसे चाय पीते हैं, चाय पीने के पहले इसको बच्चों को भी दे सकते हैं और एडल्ट को भी दे सकते हैं। बच्चे को 1 चम्मच से कम ही देना है और एडल्ट को 1 चम्मच लेना है, जिससे कि 2-3 दिन में ही इस नुस्खे से आपको आराम मिल जाएगा। और जो कफ जमा हुआ है उसको भी, जो गले में कफ है, फेफड़े में कफ है, उसको भी ये बाहर निकाल देता है, क्योंकि जो सेंधा नमक है वो चिपके हुए कफ को बाहर निकालता है। हल्दी है जो एंटीबायोटिक का काम करती है, और इसमें जो शहद होता है वो भी एंटीबैक्टीरियल काम करता है। इस तरह सारे एंटीबैक्टीरियल गुण इसमें हैं, जिसके वजह से चिपके हुए जो कफ होते, बलगम होता है, उसको ये बाहर निकाल देता है। और यह नुस्खा सर्दी जुखाम खांसी के लिए सबसे बेहतरीन माना गया है, क्योंकि किसी में भी आप देखेंगे तो ये काली मिर्च, अदरक, सेंधा नमक, हल्दी, ये सब हर नुस्खे में मिलेगा। तो इस नुस्खे को आप बना के आराम से बच्चों को और एडल्ट को दे सकते हैं और उनको आराम से ठीक कर सकते हैं। अगर ये नुस्खे काम नहीं कर रहे हैं तो आप अंग्रेज़ी दवा का भी सहारा ले सकते हैं। जैसे बीमारी अगर कम नहीं हो रही है तो अंग्रेज़ी दवा का भी सहारा ले सकते हैं। इसमें आपको कुछ अंग्रेज़ी दवाएं सजेस्ट कर रहे हैं, लेकिन आप बिना डॉक्टर के संपर्क किए न लें कोई भी दवा। लेकिन हम सजेस्ट कर रहे हैं कुछ दवाएं, जैसे कि इसमें एलमैक्स कैप्सूल आता है, डोज के अनुसार बच्चे को भी दे सकते हैं और एडल्ट को भी, बूढ़े को भी दे सकते हैं। एलमैक्स और टैबलेट वैसलून और मोंटाल्यूकास्ट लिवोसेट्रिजिन का मिक्स करके, ये तीनों आप ओरल ले सकते हैं खाने के लिए। साथ में सिरप भी ले सकते हैं। जैसे अगर सूखी खांसी या गले में खराश होकर खांसी आ रही है तो उसमें बेनाड्रिल कफ सिरप ले सकते हैं। और ज़्यादा खांसी हो रही है, जो रात में भी सोने के बाद खांसी
आती है, सूखी खांसी आती है, उसमें कोरेक्स डीएक्स या कोडी स्टार ले सकते हैं। यदि बलगम बहुत ज़्यादा है, बलगम ज़्यादा बन गया है, फेफड़े पर भी हो गया है, तो स्कोरिलियस सिरप आता है, उसको भी ले सकते हैं। तो ये दवाएं जो हैं अंग्रेज़ी दवाएं हैं जो बिना डॉक्टर के देखरेख में नहीं लेनी चाहिए। और सबसे अच्छा उपाय है कि आप डॉक्टर के संपर्क में रह के ही दवा लें और उनको अपनी बीमारी के बारे में बताएं। लेकिन घरेलू उपाय, जो घरेलू नुस्खे हैं, उसके लिए किसी डॉक्टर की ज़रूरत नहीं है, आप खुद इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस नुस्खे को इस्तेमाल करिए और सर्दी जुकाम से छुटकारा पाइए। साथ ही आप लोगों से अनुरोध है कि अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। धन्यवाद।